भैया आपका क्या नाम हुआ? इजहार आलम जी। ये कौन गांव है? इटकी। और आपको एक ड्रॉप में कै बूंद दिया था लगभग? 3-4 बूंद। कितना दिन पहले दिया था सर? 4 दिन पहले। 4 दिन पहले। फिर उसके बाद तो नहीं दिया हूँ। नहीं, आपको क्या दिक्कत था? खांसी था बहुत। खांसी था। कितना दिन से खांसी था? खांसी तो था 10-15 दिन से। 10-15 दिन से। अब 4 बूंद पिए तो कितना दिन तक राहत मिला आपको? जब से पिलाया हूँ मैं आपको दवा, पूरा 7 दिन, अभी 5वां-6वां दिन चल रहा है। 5वां-6वां दिन चल रहा है। आराम ही लग रहा है अभी तक? हाँ, एक ही खुराक में? एक ही था। और दवा अच्छा लगा होगा आपको, तब ना आराम किया। हाँ, दवा तो अच्छा आराम किया। तो इस कंपनी का प्रचार हम लोग करें कि नहीं करें? हाँ, कंपनी का दवा तो हमको अच्छा लगा भाई। हम तो उसकी एक ही खुराक में तो मेरा खांसी समझिए कि ठीक हो गया लगभग। चलिए सर, हम चाहेंगे कि हर घर तक ये जड़ी बूटी की दवा पहुँचे और हेतल फार्मास्यूटिकल्स का नाम, ब्रांड तो पहले से है और इसका नाम रोशन हो, हर गरीब से गरीब लोग इसका लाभ लें। बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सर।